हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग काफ़ी अच्छे हो गए। तो आज हम भैया बजाज डिस्कवर, इसके इंजन में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, टिक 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 आवाज़ आ रही है। तो सब कैसे बंद करना है, सब कैसे स्टॉप करना है, मैं आपको बताता हूँ। पहले आवाज़ सुनाता हूँ, आवाज़ सुन लो आप। क्या भी बंद करी। तो गाइस, ये तो ज़्यादा साउंड आ रहा है, तो इसमें मैं बताता हूँ, गाड़ी ऑफ कर देता हूँ। तो इसकी टैब की आवाज़ है, टैब सेट करेंगे तो आवाज़ हमारी काफ़ी कम हो जाएगी, काफ़ी हद तक कम हो जाएंगी। तो इसको मैं पूरा खोल के चेक करता हूँ टैब कैसे सेट करते हैं, आवाज़ कैसे बंद होगी ये भी दिखाऊंगा। तो ये हम इसके लिए एक सीट खोल लेंगे, टैंक निकाल लेंगे इसकी, फिर इसकी हेड का बढ़ता हूँ खोल के, फिर इसको दिखाऊंगा टैब कैसे सेट करते हैं। तो आप वीडियो में बने रहिए, मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो गाइस, इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करके मैं फिर आपको दिखाता हूँ। तो स्टार्ट करते हैं ओपन करना। पहले कवर खोल लेंगे इसका। कवर खोल लिया। इसकी सीट खोल ली, हमने कवर खोल लिया है। सीट भी खोल ली इसकी हमने। अब इसका टैंक उतार लेंगे। टैंक उतारने के लिए सारा सामान निकालना पड़ता है हमें, सारा एक पाइप वगैरह, पेट्रोल पाइप वगैरह सब निकालना है। जैसे फ्यूल गेज की वायर होती है, ये हमने टैंकी अलग कर दी इसकी। टैंकी हमने इसकी अलग कर दी है बिल्कुल। अब ये अलग कवर होता है, ये कवर खोलना है हमें। ये आता कवर, ये कवर ओपन करके इसके अंदर टाइपड होते हैं, हमारे टाइपड खोलेंगे। तो इसको आगे दिखाता हूँ मैं आपको। तो गाय इसका ये प्लग कैप वगैरह निकाल लेनी होती है, ये प्लग कैप निकाल लेंगे। ये सारी पहले डस्ट साफ करनी है, नहीं तो ये सब अंदर जाएगी खोलने के बाद। तो ब्रश से अच्छी तरह से साफ कर लेंगे इनको। काफी सारी डस्ट होती है इसके नीचे, ये सारा साफ कर लेना है हमें। इसके बाद हमें जो इसकी ये स्टार्टिंग वाली कोयल होती है, इस साइड की नहीं खोलनी, इस साइड की खोलनी, क्योंकि ये नीचे है काफी, ये इधर नीचे है। तो इसको दिखाएंगे खोलने, कैसे कैसे खोलना है। ये काफी नीचे है तो निकालते हुए अड़ेगा। इस पार्ट को खोल लेंगे, यानी जो कोयल है इसकी पलग वाली, एसटी कोयल कहते हैं इसको। 10 नंबर की गोटी लगती है, इसको खोल लेंगे ताकि हमारा कवर आराम से निकल जाए। ये हमने खोल के साइड में कर देना है इसको। तो इसको बाद ये एयर वाला पाइप होता है, इसको भी निकाल लेंगे इसके मदद से। ये हो गया, अब हमारा सब रास्ता साफ हो गया। अब ये फिर दोबारा से एक बार और ब्रुश मार लेंगे। ब्रुश मारूंगा, ये 4 बोल्ट होते हैं 8 नंबर के। 1 2 3 4, 2 उधर है, 2 इधर है। इनको खोल के बाहर निकाल लेंगे हम। 8 नंबर के बोल्ट है ये, 8 नंबर की गोटी लगाएंगे। चूड़ी इसकी 10 नंबर की होती है। इसको खोल लेते हैं आराम से। तो गैस से 4 बोल्ट हमने लूज करके निकाल लिए बाहर। तीसरा ये रहा, और चौथा भी खुल गया हमारा ये बोल्ट। ये हमारा कवर हमारा अभी देखो ओपन हो गया, ध्यान से देखो। पूरा आराम से निकालना है इसको, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करनी। वायरिंग वगैरह फंसती है ना इसमें। तो ये हमारा कवर बाहर आ गया।
ये देखो अंदर से क्या कैसा है ये। अब मैं आपको जिसके साउंड आ रहा था मैं आपको बताऊंगा क्या चीज़ होती है। ये होते हैं रॉकर। ये देखो, दो इसमें इधर है, दो इस साइड है, इसमें चार है ये डिस्को 125 एस टी में हमेशा चार रॉकर होते हैं। ये हमारा बहुत ज़्यादा लूज है, ये देखो। ये हिल भी रहा है, देखो कितना ज़्यादा। ऐसे ऊपर नीचे के प्ले भी है, तो ये प्ले की वजह से साउंड कर रहा है ये। तो इसको हम पहले अब टॉप में कर लेंगे, अभी टॉप में नहीं है। टॉप में करने के बाद इसकी सेटिंग करेंगे, वही बताऊंगा कैसे करनी है। तो 6 के लेंगे से पहले इस साइड का जो एरिया हमारा टॉप में कर लेंगे, टाइम चैनल एरिया। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, इस गरारे पे कट का निशान है। देखो ये तीर का निशान आ रहा है ये साइड में आएगा, एक इस साइड में होगा, ऊपर टी आएगी, इसमें टी भी लिखा रहता है, दिखाऊंगा मैं भी आपको। एक लिंक लगा लिया हमने, ये घुमा दिया हमने पूरा नीचे। देखो, अब दो कट के निशान जो मैं कहता हूँ एक और आएगा, एक ये रहा और एक इस साइड है। इधर दिखाओ, एक ये रहा, ऊपर देखो टी आ गया। तो टॉप में आ गया अब हमारा इंजन। अब इसको हम सेट कर देंगे, ये देखो आपको दिखाता हूँ, देखो कितना लूज है, पास करके दिखाओ। देखो कितना लूज है ये कितना लूज है। तो इसको सेट कर लेंगे, इसी का साउंड आ रहा है। इसके लिए हमें 8-9 का पाना और टेप एडजस्टर लेना होता है। ये रहा टूल, जिसका टैप एडजस्टर बोलते हैं, 8-9 का पाना। तो इसको सही से तरीके से, जो इसकी प्ले खत्म करके साइड की प्ले रखनी होती है इसमें, ऊपर नीचे की प्ले ज़्यादा नहीं रखनी। तो गैस इसकी देखो, ऊपर नीचे की प्ले खत्म कर दिए, पास करके दिखाओ। ये देखो, बिल्कुल ऊपर नीचे प्ले नहीं है, अब साइड प्ले रह गई, साइड प्ले रखनी है। वही काम हमें इसमें करना है, इसका भी वही काम करेंगे, साइड प्ले रखेंगे, ऊपर नीचे की प्ले नहीं रखेंगे इनमें। तो गैस ये चारों एडजस्ट हो गए एक समान। साइड की प्ले है, ऊपर नीचे की नहीं है। तो ये ऐसे सेट करने हैं। जो ऊपर नीचे की प्ले थी वो टिक टिक की इसमें लग रहे थे वाल के अंदर, और उसका साउंड आ रहा था। आपने साइड प्ले रखी, ऊपर नीचे की प्ले हटा दी है, तो हमारी आवाज़ काफ़ी हद तक सही हो जाएगी। तो इसे साफ करके दोबारा पैक करके फिर दिखाता हूँ मैं आपको। तो सब क्लीन कर लेंगे, जो ऑयल वाला एरिया साफ कर लेंगे थोड़ा थोड़ा, ताकि हमारा लीकेज ना करे। इसे साफ करके फिर लगाएंगे। तो गाइस इसमें भी हमें कपड़ा मारना होता है कवर के ऊपर। ऐसे जैसे निकालना था हमने वैसे ही फिट करना है। ठीक है, चारों बोल्ट लगा देंगे पहले की तरह।
उसको फिर हम टाइट कर देंगे। तो गाइस ये बहुत, कभी भी किसी की भी कोई सी भी गाड़ी हो, हीरो होंडा की बजाज की या कोई सी भी गाड़ी हो अदरवाइज, तो अगर इंजन में टिक टिक की आवाज़ आती है, टिक टिक की आवाज़ आती है, तो ये टैबलेट वगैरह पहले चेक कर लें। इससे काफ़ी हद तक आवाज़ आपकी कम हो जाएगी और आपका गाड़ी चलाने में भी अच्छा लगेगा, क्योंकि साउंड नहीं रहेगा तो गाड़ी स्मूथ चलेगी, और स्मूथ चलती है तो गाड़ी चलाने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो इसके बाद चेक करते हैं, हमने टैबलेट सेट कर दिया, इसको पूरी पैक कर देते हैं, फिर इसके बाद चेक कराता हूँ मैं आप। तो ये अभी हम टाइट कर दें। तो गैस जो कोयल वगैरह है, कोयल भी लगा देंगे अपनी जगह पे। जो जो हमने खोला था सब फिट कर देंगे। ये इसके बोल्ट है 10 नंबर के। तो गैस ये हमारी सारी फिटिंग हो चुकी है। तो गैस ये हमारी सारी फिटिंग हो चुकी है। अब मैं आपको टैंकी फिट करके फिर दिखाता हूँ मैं आपको, इसका साउंड कैसा है, कैसा साउंड इसका सेट हुआ है, कितना नहीं हुआ, तो स्टार्ट करके पता चलेगा आपको। सब कुछ फिट कर दिया है, दिखाता हूँ आपको। ये देखो, ये जो हमने जो खोला था प्लग के वगैरह, ये वाली कोयल वगैरह, ये कवर सब फिट हो गया हमारा। अब इसकी टैंकी लगानी है, टैंकी लगा के फिर उसका आपको साउंड साउंड चेक कराता हूँ क्या साउंड आता है इसका। तो इसकी टैंकी लगा देंगे हम। इसका पेट्रोल पाइप भी लगाना होता है, पेट्रोल पाइप भी लगा दिया। अब चेक करते हैं साउंड। पास करो, पास करो। तो गैस आवाज़ काफ़ी हद तक अच्छी हो गई है, बिल्कुल जो इतनी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी आवाज़ बिल्कुल कम हो गई है। तो टिक टिक की आपकी गाड़ी में कभी आवाज़ आए या साउंड आए तो ये चीज़ ये काम करवा सकते हैं। इसको टैबलेट कहते हैं, टैबलेट की सेटिंग होती है, तो टैबलेट की सेटिंग करा लेंगे आप, तो आपकी आवाज़ काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।